Hello बच्चों, let's read the question. The question says that an allergic response appear at the site of infections causes sneezing, watery eyes, running of nose, pain, and heat due to the certain chemicals allergens. They are option A histamine, serotonin, option B histamine and serotonin, and option C serotonin and serotonin, option D म्यूकस एंड सीरोमिन। क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो एलर्जिक रिस्पॉन्स होता है एट द साइट ऑफ इन्फेक्शन जिसकी वजह से स्नीजिंग, वाटरी आइज, रनिंग नोज पेन और हीट प्रोड्यूस होता है जिस केमिकल्स की वजह से वो क्या है। तो सबसे पहले इसके लिए की कॉन्सेप्ट समझना होगा और इसके लिए जो की कॉन्सेप्ट है, की कॉन्सेप्ट और वो की कॉन्सेप्ट है एलर्जी। एलर्जी एलर्जी क्या है? एक एग्जगेटेड रिस्पॉन्स है जो फॉरेन एंटीजन के लिए हमारा बॉडी प्रोड्यूस करता है। इट इज़ द एक्सरेटेड एक्सरेटेड रिस्पॉन्स exaggerated response produced by the immune system of our body to a certain antigen present in the environments। इसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल एंटीबॉडीज जो रिस्पॉन्सिबल होता है इसके लिए वो है हमारा आईजीई। आईजी और इसमें कुछ सिम्टम्स देखने को मिलता है। तो जो सिम्टम्स होता है किसका? एलर्जी का सिम्टम्स होता है वो कैसा होता है? स्नीजिंग। स्नीजिंग इसके अंदर देखने को मिलता है। दूसरा वाटरी, आंख से आंसू निकलता है, वाटरी आई। रनिंग नोज, रनिंग नोज। फिर डिफिकल्ट इन ब्रीदिंग, पेन होता है, पेन होता है। और ये किसकी वजह से होता है? ड्यू टू द रिलीज ऑफ, ये जो रिलीज होता है, ये जो एलर्जिक रिस्पॉन्स होता है, तो एलर्जी इज ड्यू टू रिलीज ऑफ हिस्टामिन एंड सेरोटोनिन। ड्यू टू रिलीज ऑफ हिस्टामिन एंड सेरोटोनिन। हिस्टामिन और सेरोटोनिन जो है रिलीज होता है मास्ट सेल से। तो हिस्टामिन और सेरोटोनिन की वजह से ही क्या होता है? एलर्जिक रिस्पॉन्स प्रोवाइड करता है। सो हमारा जो फाइनल आंसर होगा इस क्वेश्चन का, सो आवर फाइनल आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन ए हिस्टामिन एंड सेरोटोनिन। दूसरे ऑप्शन को हिस्टामिन और सीरोमिन। सीरोमिन क्या होता है? सीरोमिन हमारे ईयर के अंदर निकलता है। तो सीरोमिन और सेरोटोनिन भी नहीं होगा, म्यूकस और सीरोमिन भी नहीं होगा। तो हमारा जो फाइनल आंसर होगा दिस इज द ऑप्शन नंबर फर्स्ट ए। होप यू अंडरस्टूड इट वेल। बेस्ट ऑफ लक।